अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सब ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। और आज का मौसम प्यारा है, धूप निकली हुई है। और आज मैं आपको एक ओरियो डेज़र्ट रेसिपी शेयर करूँगी। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे राइट बिस्किट। अगर आपके पास राइट बिस्किट नहीं है तो आप ओरियो भी ले सकते हैं। मेरे पास ओरियो नहीं थे तो मैंने राइट ले लिए। और इसके बाद मिल्क पैक डेयरी क्रीम लेनी है हमने। और आपने ये अपने हिसाब से बिस्किट लेने हैं। और इसके बाद हमने इनका क्रंच कर लेना है अच्छे तरीके से। तो अब हमने इसका क्रंच कर लिया था। और इसके बाद हमने ये मोल्ड लेने हैं। और इसमें एक लेयर हमने क्रीम की डालनी है और एक ओरियो बिस्किट की। इस तरह हम बनाते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे राइट बिस्किट। अगर आपके पास राइट बिस्किट नहीं है तो आप ओरियो भी ले सकते हैं। मेरे पास ओरियो नहीं थे तो मैंने राइट ले लिए। और इसके बाद मिल्क पैक डेयरी क्रीम लेनी है हमने। और आपने ये अपने हिसाब से बिस्किट लेने हैं। और इसके बाद हमने इनका क्रंच कर लेना है अच्छे तरीके से। तो अब हमने इसका क्रंच कर लिया था। और इसके बाद हमने ये मोल्ड लेने हैं। और इसमें एक लेयर हमने क्रीम की डालनी है और एक ओरियो बिस्किट की। इस तरह हम बनाते हैं। तो मैंने ये रेसिपी बना ली थी। मैंने वैसे तो मोल्ड में बनाया, लेकिन आप ट्रे या किसी मतलब खुले बाउल में बना सकते हैं। और मैंने मोल्ड में बनाया है। तो अब हम इसे मतलब 1 to 2 आवर्स फ्रिज में रख देंगे। और इसके बाद हमारी ये कंप्लीट हो जाएगी। और इसी ब्लॉग को मैं यहाँ पे एंड करती हूँ। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हुई, बहुत इजी रेसिपी है, तो आप भी ट्राई करिएगा ज़रूर। और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।